भाई तेरे को पता है मेरे पास चॉकलेट रखी है। क्या बात कर रहा है? नहीं रखी है। अरे भाई रखी है। अरे नहीं रखी है। अरे भाई मैं बोल रहा हूँ रखी। कहाँ गई मेरी चॉकलेट? तू खा गया ना अकेले अकेले। चल उठ साले, तू मेरी दोस्ती के लायक नहीं। उठ यहाँ से, निकल निकल यहाँ से। हंस क्या रहा है? आज के बाद मुझसे बात मत कर लेना। अब तेरी ज्यादा हो रही है। बैग मारेगा तेरी तो। चल प्रिंसिपल के ऑफिस में चल। चल तेरे को तो आज 2 महीने के लिए रेस्ट्रिकेट करवाया मैंने। जा बैठ जा अपनी सीट पे और चुपचाप लंच कर। मुझे भी बहुत भूख लग रही है यार। इसमें तो मेरा लंच किसने खाया? एग्जाम आ रही है ना, देख लूंगा एक एक को। अबे ये लंच किसने खाया होगा?